कि दे रहा है आवाज दिल, फिर हो सके तो लौट आ। दे रहा है आवाज है दिल, हो सके तो फिर लौट आ। दिल में हो अगर प्यार तो फिर हो सके तो लौट आ। दिल नहीं लगता तुम्हारे बिन, सुनो ए जान जा, तो भी हो उदास तो फिर हो सके तो लौट आ। जब लौट आने की बात आती है तो कविता अपनी नई रूप लेती है कि लिखा है प्रेम पत्र ये तुमको। जो ये मैं कही कि प्रेम ने सीखा है क्या, तो चीजें मैं कहने जा रहा हूँ कि लिखा है प्रेम पत्र जो तुमको मिले तो उसको पढ़ लेना। भीगे कागज दर्द मेरे, कोरा कागज खालीपन है, आधा टुकड़ा ये कहता है जीवन में बस आधापन है। कोने में एक खिंची है रेखा, उसको आधे पे छोड़ दिया है, उसमें छिपी है मेरी बातें, बाकी तुम पे छोड़ दिया है। समझ सको तो मेरी हो, वरना याद तो तुझको मांग दिया। और सीखने